तो ये है उस्मानिया का सालिम दुम्बा। इसे कैसे तैयार किया जाता है इस वीडियो में हमारे साथ। सबसे पहले इसे अच्छी तरह साफ किया जाता है और फिर बारी आती है उस्मानिया की स्पेशल मसाला। और इस मसाले को 18 मसालों से तैयार किया गया है, जिसमें अदरक, लहसुन और नींबू भी शामिल है। ये मसाले बकरे पे लगाए जाते हैं और बकरे की कोने कोने तक पहुँचाए जाते हैं। और जब हमें कोई कॉल करता है ऑर्डर के लिए तो सबसे पहले पूछते हैं क्या पेट में चावल भरते हो, तो जी हाँ। और चावल भरने के बाद अच्छी तरह सिलाई की जाती है, जैसे कि चावल बाहर ना आए, अच्छी तरह दम लगे। और फिर बारी आती है स्टीम करने की, और इसको एक बड़े से पतीले में रखा जाता है। ऊपर से आटा लगाया जाता है और फिर इस पे ढक्कन लगाया जाता है 3 घंटे के लिए। तो फाइनल 3 घंटे के बाद हमारा बकरा तैयार हो गया। इसका फाइनल लुक इस वीडियो में आप देख सकते हो। और फिर बारी आती है सर्व करने की। एक बड़े से ताल में चावल, बादाम, किशमिश और बकरा लगाया जाता है और ये इतना नरम होता है जैसे कि आप खुद इस वीडियो से अंदाजा लगा। तो ये सालिम बकरा आपको मिलेगा डार उस्मानिया रेस्टोरेंट शाह लतीफ टाउन। तो ऑर्डर करने के लिए टिकटॉक की बायो में मेरा नंबर मौजूद है, आप वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। और इसकी डिलीवरी भी होगी, लेकिन एडवांस पेमेंट पर।